अस्थमा के लिए एक अद्भुत दवा अस्थमा से पीड़ित लोगों में दान करते हैं। देश विदेशों से अस्थमा से पीड़ित मरीज ये दवा लेने के लिए मृगशिरा कार्तिक के दिन हैदराबाद में जमा होते हैं। मुझे एलर्जिक अस्थमा की तकलीफ है, बहुत सालों से है, फ्रॉम लॉन्ग बैक। एक्चुअली माई करियर हैज़ बीन स्पॉइल्ड, मेरा करियर सब बर्बाद हो गया ये दमे की वजह से। मुझे मेडिसिन में वगैरह जाने का था और जब से लगभग 13-14 ईयर्स की थी तभी से थोड़ा थोड़ा चालू हो गया और तभी से बहुत सारी दवाई कर रही है। एक्चुअली बॉम्बे में कुछ भी हो जाता है तो फटाफट ज़्यादा दवा करते हैं ना, और इसकी वजह से ज़्यादा हो गया। एक्चुअली दवा ज़्यादा पड़ गई और फिर एडिक्शन हो जाता है ना, वैसे कि कम कॉन्सेंट्रेट दवा लगती नहीं, ज़्यादा लगती है, वैसे उस तरह से वो एडिक्शन बढ़ता ही गया। फिर बाद में फिर आफ्टर माई डिलीवरी वो और भी बढ़ गया। गुड। वो तो पहले से मालूम है ना, जैसे सुरभि में आता है, मैं तो कभी से मालूम है, मन में बहुत इच्छा थी लेकिन इस टाइम में बराबर जम गया है। एंड आई होप एंड दिस विल डेफिनेटली मेरे को वरदान जैसे हो जाएगा ये। I am coming from Nagaland, say 3,000 kilometers from here. I was suffering from asthma before. It used to attack me once in a month. Now after taking this fish medicine, I am say 95% cure. दम चढ़ना कम हुआ? हाँ कम है, पहले बहुत था अब कम है, थोड़ा थोड़ा आता। हाँ हर साल आता हूँ और मछली निगल लेता हूँ, चले जाता हूँ। हाँ पिछले 155 सालों से बत्तीना गौड़ परिवार इस दवा को लोगों में बांटते आ रहे हैं। ये 1845 में हमारे परदादा जो वीरन्ना गौड़ है, वो हम लोग का जो बिजनेस है, ताड़ी का बिजनेस है, हम लोग जो ये करते थे उस समय हमारी जो वीरन्ना गौड़ है उनका दान पुण्य ये करने का उनका आदत सी है। उस समय यहाँ पर दक्षिण भारत में यहाँ पर मानसून जो जून महीने में मृगशिरा कार्तिक के समय यहाँ पर होता है हैदराबाद में। ये नॉर्थ इंडिया से पहले 1 महीने के पहले यहाँ पर मानसून स्टार्ट होता। उस समय एक ऋषि ने हिमालयों से यहाँ पर आकर नीचे यहाँ पर आए थे। उस समय जब बारिश हुआ था वो भी भीग के आए हुए थे, तो उन्हें भी जैसे दूसरे लोगों को, जो गरीब लोगों को उन कपड़ा वगैरह देते थे या रहने के लिए जगह देते थे, उनको भी जैसे दूसरे लोग करे जैसा उनको भी कपड़ा दिया और खाने के वास्ते रोटी वगैरह दिए और पानी वगैरह सब, ये रहने के लिए जगह, ये सब देने से वो बहुत संतुष्ट हुए। उनके पास एक ऐसा फार्मूला था अस्थमा के लिए, जो दमा, खांसी और दूसरे इसों के जो बीमारियां, गले की बीमारियां, पेट के जो सर्दियों से उसों से होता था, वो बीमारियों का उनके पास एक फार्मूला था। उन्होंने इनका स्वभाव देखकर, वीरन्ना का स्वभाव देखकर, ऐसे आदमी को ये जड़ी बूटियों का रहस्य बताकर इनको ऐसे वहाँ पर जो ये करे सो उनको कम होता था, परमानेंट क्योर होता था। इससे हमारे जो पिताजी ने ये करते थे, बताते थे ABCD, A फॉर आस्थमा, B फॉर ब्लड प्रेशर, C फॉर कैंसर, D फॉर डायबिटिक। ये बीमारियों के लिए परमानेंट कोई क्योर नहीं है, ना एलोपैथिक में या आयुर्वेदिक में या किसी में, टेम्पररी ये क्योर होता था। तो हमारे साधु जी ने इनको ये बताया, रहस्य बताया, ये फार्मूला, इससे कंप्लीट क्योर होता। 3 बार ये दवा खाने से लोगों को कम होता बोल के उनको ये रहस्य बताकर, और ये भी शर्त लगाया कि ये रहस्य और किसी फैमिली में नहीं जाने का, यानी तो उसका कमर्शलाइज करेंगे, उसको पैसे, दूसरा शर्त ये लगा, इसका वगैरह पैसा वगैरह किसी को लेंगे, ये दवा काम नहीं करेगा। उस साधु के शर्तों के अनुसार दवा का फॉर्मूला गुप्त रखा गया है। मृगशिरा कार्तिक के दिन हर मरीज तकरीबन 4 इंच लंबी मरल मछली को खरीदते हैं। फिर गौड़ परिवार के लोग अपनी दवा को उस मछली के मुंह में रखते हैं और मरीज को वो मच्छी जिंदा निगलना होता है। हालांकि एक जिंदा मछली को निगलना बहुत मुश्किल है, खासकर छोटे बच्चों के लिए, मगर कोई भी मरीज शिकायत नहीं करता। वो फिश हलक में निकलते ही बिल्कुल आसानी से चले आता पेट में, कुछ महसूस नहीं होता। मछली का इस्तेमाल क्यों किया जाता है, इसके बारे में गौड़ परिवार के पास एक दिलचस्प विश्लेषण है। मछली के मुंह जो खोल के जिंदी मछली होती है, पर्टिकुलर फिश होता है,
मछली होती है वो मरल मछली होती है, उसके सिवा दूसरा मछली हम लोग खिलाते नहीं। और मछली के मुंह खोलकर, जिंदी मछली 1.5 इंच या 2 इंच का मछली होता है, वो उसका मुंह खोल के उसके अंदर दवा भर के रोगी को गले तक निगला देते हैं। तो वो अपने सीधा अपने नली से होते हुए, खाने की नली से होते हुए जाकर उसके जो पूंछ और जो उसका पर होता है वो साफ करते हुए, जो क्लीन करते हुए, ईसोफेगस फेरिंग्स बोला जाता है, वो सब क्लीन करते हुए जाकर वहाँ पर जो तड़पते हुए रिंगलिंग होते हुए जाती है, तो तड़पने से वो सब जाला जो बलगम वो ये सब जमा हुआ है वो सारा उसको कतरते हुए, उसको साफ करते हुए जाकर अपने जो पेट में जाकर ये हो जाता है। अपने पेट में जो एंजाइम्स है, एसिड वो ये जो है, उससे जो हम जो खा लेते हैं, जो भी चीज़ खाते हैं वो तो डाइजेस्ट होता है। ये भी मछली और दवा दोनों भी डाइजेस्ट होकर एक नेचुरल ऑयल सा बनता है। वो नेचुरल ऑयल जाकर सारे ब्लड स्ट्रीम में पहुंचकर ये सारा ये ब्रोंकल में सारा पहुंचकर ये करता है। इसका मेन काज क्या है अस्थमा का? ये जो कंस्ट्रिक्ट अपने हेथेडिया है जो है, कंस्ट्रिक्ट और डायलिट मेन काज है। एयरवेज क्लीन रहना चाहिए। एयरवेज जब बंद सिकुड़ जाएंगे, नलियाँ जो सिकुड़ जाएंगे, तो उस टाइम पे ये अस्थमा होता है। पिछले 150 सालों से गौड़ परिवार इस दवा को अपने घर से ही देते आ रहे हैं। पुराने हैदराबाद के पतली गलियों में बसा एक छोटा सा कस्बा दूध बौली है, जहां पर यह दवा दिया जाता था। लेकिन अब सुरक्षा नियंत्रण पर काबू पाने के लिए आंध्र राष्ट्र के मुख्यमंत्री चंद्रबाबू नायडू के कहने पर अब यह दवा बड़े पैमाने में बड़ी जगहों पर दिया जा रहा है। पिछले 2-3 सालों से निजाम कॉलेज ग्राउंड्स, एग्जीबिशन ग्राउंड्स पर यह दवा दिया जा रहा है। इस दवा की बढ़ती हुई लोकप्रियता को देखकर बत्तीना गौड़ परिवार को इस दवा को पेटेंट करने की जरूरत महसूस हुई। पेटेंट करने के लिए हम लोग सोचे थे, इसका ये कारण है पेटेंट करने के लिए यही सोचे थे, इसका दूसरा कोई ये नहीं करना। ये 156 ईयर से हम लोग जो ये करते हुए आ रहे, लोगों में प्रसिद्ध होने, दिन पे दिन प्रसिद्ध होने लगा, और न ये दिन पे दिन लाखों लोग बढ़ते जा रहे हैं। तो इसका ये हम लोग यही सोचे थे। तो जो नकली डॉक्टर लोग और दूसरे यहाँ पर भी जो है वो लोग पैसा लेके बना के जाते थे, भागते थे। हमको ये डर पैदा हुआ, तो इसे कोई पेटेंट बना कर करने के लिए हम वो लोगों से पेटेंट करने के लिए पूछे। वो लोग बता रहे कि भाई इसका रहस्य क्या है, इसका इंग्रेडिएंट्स क्या है, वो बताने के लिए हम तो पीछे हट गए। तो इंग्रेडिएंट्स तो हम तो कभी बताएंगे नहीं। दवा को पेटेंट करना शायद एक ख्वाब ही रह जाएगा, क्योंकि पेटेंट करने के लिए फॉर्मूला का रहस्य खोलना पड़ेगा। मगर साधु के शर्तों के अनुसार दवा का फॉर्मूला परिवार के बाहर नहीं जाना चाहिए। इस औषधि के इंग्रेडिएंट्स तो हम तो बता नहीं सकते। हमको जो परदादा ने बताया, साधु ने बताया था, इसके इंग्रेडिएंट्स वगैरह बता देंगे, लोग इसका कुछ बना के कमर्शलाइज करेंगे तो फिर इसका पैसा वगैरह लेंगे बोलकर मत कम हो जाता है, इसका कम नहीं होगा। इसलिए हम लोग इंग्रेडिएंट्स नहीं बताते। ये भी हमारे दादा परदादा ने ये भी बताया कि भाई लड़कियों को, हमारे लड़कियों को नहीं बताना। इसका रहस्य बताने से वो शादी करके जब जाती हैं दूसरे परिवार में, वो लोग भी शायद बता देगी। तो इसीलिए हमारे लड़कियों को भी नहीं बताती थी इसका रहस्य। बहुत सारे मुश्किलों के बावजूद बत्तीना गौड़ परिवार आज तक इस फॉर्मूला को परिवार के बाहर किसी भी आदमी को नहीं दिया है, ना ही इसे कमर्शियलाइज किया है। दवा को वे अपने खुद के पैसों से ही बनाते आ रहे हैं। दादा के टाइम पे थोड़ा सा पैसा लगता था, फिर उसके बाद ज़्यादा ये होते जा रहा था शिवराम गौड़ के समय। और हमारे पिताजी के टाइम पे एक समय ऐसा भी आया, इतना पैसा ये लाने के बाद से उनके वहाँ पर दवा बनाने के समय, मृगशिरा के समय, उनके वहाँ पर पैसा भी नहीं था। तो उन्होंने अपना खुद का ये विश्वास था उनके मन में कि भाई दूसरों से किसी से बारो भी करेंगे, किसी से पैसा भी लेंगे, ये दवाइयाँ उससे लेने से भी कम होता या नहीं बोलकर अपने खुद का मकान बेचकर वो पैसों से उन्होंने दवा बनाया, मगर किसी के सामने हाथ नहीं फैला। दवा देने का तरीका कुछ मुश्किल होने के बावजूद आज भी हजारों लाखों के पैमाने में लोग इस दवा को इस विश्वास से लेने आते हैं कि उन्हें अस्थमा रोग से मुक्ति मिल जाएगी। यह बात देश विदेशों में फैल रहा है। हर साल मृगशिरा कार्तिक के दिन सारे रास्ते हैदराबाद की ओर बढ़ते हैं। कोई भी मरीज मायूस नहीं लौटता।